माय चैनल अनबॉक्सिंग विद त्रिशा। तो आज मैं लाई हूँ आपके लिए बहुत ही अच्छा। तो ये मेरे चाचू की शादी थी तो उसमें मैंने यूज़ किया था, तो सोचा आपके साथ भी शेयर कर दूँ। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले ये मेरा दूसरा पैकेट है। इसमें हमारे पास स्टिकर आ जाता है, ठीक है। 2 स्टिकर आ जाते हैं, 2 कलर के। नेक्स्ट कॉटन आ जाता है, कॉटन आ जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे एक नेल पेंट मिल जाती है, कोई भी कलर की, ठीक है। तो मुझे ऑरेंज मिली है, स्पंज का मिल जाता है, ठीक है, उंगली रखने का। और ये नकली नेल्स, ठीक है। और ये आपको एक बॉक्स ट्रे मिल जाती है। और फिर तो ये रहा इंस्ट्रक्शन। सबसे पहले मैं अपने हाथ पे कलर कर दूंगी, ठीक है। नेल पेंट लगा दूंगी, पहले ये ग्लू करके फिर नेल लगा दूंगी। नेल लगा देती हूँ। आपको नेल्स मिल जाते हैं, देखो, और एक ग्लू भी मिल जाता है, ठीक है। तो मैं नेल्स लगा देती हूँ। गाइस, मैं ये लगा देती हूँ, फिर स्टिकर नेल पेंट करके स्टिकर लगा देती हूँ। थोड़ा और प्रेस कर देती हूँ, देख सकते हो। लास्ट बड़े नेल्स तो बढ़ाने नहीं चाहिए, इसलिए मैं ये नकली नेल्स लगा रही हूँ। देखिए, बहुत ही अच्छा लग रहा है मुझे। तो अभी ये सूखे नहीं है, तो इसे सूखने देते हैं, ठीक है। तब तक इसका ग्लू रख देते हैं अंदर, ठीक है। मुझे बाकी अच्छा लग रहा है। दूसरा बड़ा वाला लगा रही हूँ, छोटा वाला तो गुम हो गया। हाँ, देख सकते हो। मुझे बहुत ही अच्छा लगता है ये सब करने का, और मेरी मम्मी मना करती है तो भी मैं करती हूँ। और स्कूल पे जाती थी तो मैं नहीं करती थी, तो अभी घर पे हूँ तो अभी मैं करती हूँ मिला। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होता तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। बाय गाइस, बाय।